in the previous class we discussed about the amino acid, the nature of amino acid. This amino acid is a simple general form of amino acid. It has got a basic group amino. Amino group is a basic group, and it is basic group, and this carboxylic group is a acidic group. Why it is acidic? Because it can donate a proton. And amino group is a basic group because it is capable of accepting a proton. Hence, it is possible, it could be possible that the proton from the carboxylic group can transfer to the amino group. Hence, the amino acid could also exist in the form of an ion. This ion is called as Zwitter ion. Zwitter ion structure. ये हम already इसको discuss कर चुके हैं. This is a neutral amino acid. तो एक छोटा सा point मैं पिछली क्लास में स्किप हो गया था. लेट अस कम टू दैट पॉइंट. मैंने डिस्कस किया था कि मैं रिकॉल कर रहा हूँ, मैं ये सारी बातें फिर से रिकॉल कर देता हूँ कि ये जो ग्रुप है ये बेसिक ग्रुप है. आई विल कम टू द पॉइंट वेरी क्विकली. वी आई सेड दैट दिस इज अ बेसिक ग्रुप बिकॉज दिस ग्रुप इज कैपेबल ऑफ एक्सेप्टिंग. This group is capable of accepting a proton, and this group is acidic because this group is capable of donating a proton. Hence, this structure is possible. At a particular pH value, when the neutral structure of amino acid and Zwitter ion structure of the amino acid is possible, such kind of pH value of a particular amino acid is said to be as isoelectric point. Isoelectric point. Isoelectric point. It is a point of a pH value. It is actually the point of a pH value at which the possibility of the occurrence of both the different forms of amino acid is possible. Amino acids are capable of existing in the form of an ion. Amino acids are crystalline solids which are water soluble and have got high melting point. They are water soluble, and in water they exist in the form of salts. So in the form of salts they are having a positive ion and negative ion, means it exists in the dipolar form, dipolar ion. It means it exists in the form of a salt. This salt is nothing but it is a dipolar form of the alpha amino acid, which we called it Zwitter ion. So hence we say that in an aqueous solution, when the amino acids are dissolved in water, it exists in the form of a dipolar ion, which is called as Zwitter ion. अब Zwitter ion अपने aqueous solution में दो different ions के form में, पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है. और ये जो NH3 पॉजिटिव फॉर्म है, दिस NH3 पॉजिटिव आयन फॉर्म कैन ऑल्सो शो द एसिडिक नेचर. देखिए मैं यहाँ पर Zwitter ion फिर से बना रहा हूँ, और ये मैंने बना दिया NH3 पॉजिटिव. This is Zwitter ion or the dipolar form of an amino acid, alpha amino acid.
अब होता यह है कि इस ज्विटर आयन की पॉसिबिलिटी हो सकती है नाउ इन एन एक्वा सॉल्यूशन दिस इज द फॉर्म विच अ पर्टिकुलर अमीनो एसिड एग्जिस्ट. अब डिपेंड करता है कि किसी पर्टिकुलर सॉल्यूशन में अगर हमने हमारा अमीनो एसिड एक्वा सॉल्यूशन में है कोई अमीनो एसिड और उसमें दोनों फॉर्म एग्जिस्ट करते हैं और यदि हमने उस सॉल्यूशन में थोड़ा सा एसिड ऐड किया यानी कि सॉल्यूशन को हमने एसिडिक बना दिया तो उस केस में अमीनो एसिड का फॉर्म चेंज हो जाता है. सॉल्यूशन यदि एसिड बन जाएगा तो उसके डिफरेंट फॉर्म्स पॉसिबल होंगे. अगर वो सॉल्यूशन एसिडिक हो जाएगा तो ये जो ज्विटर आयन है ये अपना बेसिक नेचर दिखाएगा, बेसिक नेचर शो करता है. अब बेसिक नेचर शो कैसे कर सकता है, मैंने बताया था आपको कि ये वाला ग्रुप बेसिक है और ये एसिडिक है, लेकिन प्रोटॉन के ट्रांसफर होने की वजह से अब ये वाला जो ग्रुप है नाउ दिस ग्रुप इज नॉट केपेबल ऑफ एक्सेप्टिंग एनी फर्दर प्रोटॉन बट इट इज केपेबल ऑफ डोनेटिंग अ प्रोटॉन. प्रोटॉन डोनर जो होते हैं वो ही एसिडिक होते हैं और कार्बोक्सिलेट आयन इज अ बेसिक ग्रुप. मैं कार्बोक्सिलिक एसिड की बात नहीं करता हूँ. कार्बोक्सिलिक एसिड तो हम जानते हैं कि प्रोटॉन डोनर होते हैं, एसिडिक इसलिए होते हैं क्योंकि प्रोटॉन डोनेट कर सकते हैं, लेकिन कार्बोक्सिलेट आयन नाउ दे डोंट हैव एनी एच आयन. तो अब ये जो है ये प्रोटॉन डोनेटर नहीं कर सकते बल्कि ये प्रोटॉन एक्सेप्ट करने वाले ग्रुप बन गए, हेंस दे आर नाउ शोइंग बेसिक नेचर. तो बेसिक नेचर दिखा सकते हैं, कोई डाइपोलर आयन बेसिक नेचर दिखा सकेगा कार्बोक्सिलेट आयन की प्रेजेंस की वजह से, और कोई भी डाइपोलर आयन अपना एसिडिक नेचर दिखाएगा अमोनियम आयन की वजह से, क्योंकि अमोनियम आयन एक प्रोटॉन डोनेट करने के लिए कैपेबल है, डेस्पिरेट है, अपना प्रोटॉन देने के लिए डेस्पिरेट है. प्रोटॉन डोनर्स ही तो आप जानते हो प्रोटॉन डोनर्स एसिडिक होते हैं. अगर आप लुईस एसिड लुईस बेस का कंसेप्ट तैयार है आपका तभी ये बात आपको समझ आएगी मेरी. तो एक बार आप फिर से समझ लीजिए, किसी डाइपोलर आयन के एग्जिस्टेंस का, किसी भी एक्वा सॉल्यूशन में डाइपोलर आयन का जो एग्जिस्टेंस है वो इस बात पर डिपेंड करता है कि हमने उस सॉल्यूशन में एसिड ऐड किया है या फिर बेस ऐड किया हुआ है. अगर हमने उस सॉल्यूशन में एसिड ऐड किया हुआ है तो सॉल्यूशन एसिडिक नेचर का हो जाएगा, और अगर सॉल्यूशन एसिडिक होगा तो उसमें बहुत सारे एच पॉजिटिव आयंस होंगे और एच पॉजिटिव आयंस को लेने की टेंडेंसी आप देखो, आप देख करके बता सकते हो किस में है. यस दिस इज नाउ डेस्पिरेट टू गिव द प्रोटॉन एंड दिस इज नाउ कैपेबल ऑफ एक्सेप्टिंग अ प्रोटॉन. अगर उसमें बहुत सारे एच पॉजिटिव आयन्स होंगे तो डाइपोलर आयन का जो एग्जिस्टेंस है वो तभी पॉसिबल है जब ये बेसिक नेचर शो करे. तो सॉल्यूशन जब हम एसिडिक लेते हैं तो डाइपोलर आयन ऑब्वियसली बेसिक नेचर शो करेगा. देखिए जैसे अगर हमने सॉल्यूशन एसिडिक लिया है तो वहाँ पर एच पॉजिटिव आयन्स का जो नंबर है वो ऑब्वियसली ज़्यादा होगा, और H पॉजिटिव आयंस का नंबर ज्यादा होगा. तो आप बताइए दोनों ग्रुप में से कौन सा ग्रुप H पॉजिटिव आयंस को लेने के लिए कैपेबल है. यस दिस वन कार्बोक्सिलेट आयन. सो कार्बोक्सिलेट आयन विल नाउ शो अ बेसिक नेचर. बेसिक नेचर दिखाएगा और बेसिक नेचर कैसे शो करेगा, इट विल एग्जिबिट अ बेसिक नेचर बाय एक्सेप्टिंग अ प्रोटॉन in a solution which is acidic. So
when the pH is increased, when the pH is decreased, when the pH is more, when the pH is more, then this group will not change, it will not show it any change. NH3 one positive and CHR only, this carboxylate ion group will change its form. अब जानते हैं आप, नाउ सपोज इफ वी हैव टेकन सॉल्यूशन, वी हैव टेकन अ सॉल्यूशन एंड इन दैट सॉल्यूशन वी एडेड अ लिटिल अमाउंट ऑफ एसिड. अगर हमने उस सॉल्यूशन में थोड़ा एसिड ऐड किया हुआ है, तो एसिड ऐड किया है तो एसिड का जो ये जो सॉल्यूशन है, ये टोटल जो सॉल्यूशन है, ये ओवरऑल एसिडिक हो जाएगा. इसका नेचर एसिडिक हो जाएगा और एसिडिक नेचर हो जाने की वजह से पीएच विल फॉल डाउन. तो हम कहेंगे कि व्हेन द पीएच इज लेस, पीएच इज लेस, जब पीएच कम होगा तो उस कंडीशन में ये जो हमारा सॉल्यूशन है, this will, what change this solution will show. अब देख रहे हैं हम pH less है तो वहाँ पर हम जानते हैं कि number of H positive ions बहुत ज़्यादा होंगे. acidic solution में number of H positive ions are more. और उस condition में carboxylate ion is now capable of accepting proton. ज़्यादा H positive ions हैं तो उनको इन दोनों group में से केवल कार्बोक्सिलेट आयन ही एक्सेप्ट कर सकेगा. एंड दिस ग्रुप ओनली विल चेंज इट्स फॉर्म फ्रॉम दिस स्ट्रक्चर टू दिस स्ट्रक्चर. हेंस वी से दैट दिस स्ट्रक्चर इज पॉसिबल. दिस इज फर्स्ट स्ट्रक्चर, लेट इट बी सेकेंड स्ट्रक्चर, दिस इज द फर्स्ट स्ट्रक्चर. तो हम देख रहे हैं कि डायपोलर आयन ने अपना जो फॉर्म है, अपने स्ट्रक्चर है, उसमें चेंज लाया है. तो स्ट्रक्चर चेंज कब हुआ है? जब सॉल्यूशन एसिडिक हुआ, व्हेन पीएच इज लेस देन द प्रीवियस सॉल्यूशन. और यदि अब हम इसी सॉल्यूशन में, इसी एक्वा सॉल्यूशन में थोड़ा सा बेस ऐड कर देते हैं, यानी कि हम उस सॉल्यूशन का जो नेचर है वो हम बेसिक बना देते हैं. एंड इफ यू चेंज द नेचर ऑफ द सॉल्यूशन फ्रॉम न्यूट्रल टू बेसिक, व्हाट विल हैपन, द बेस इन द, व्हेन द पीएच इज मोर इन ए बेसिक सॉल्यूशन, हम जानते हैं, मैं यहां पर लिख देता हूं, व्हेन द पीएच इज मोर, अगर सॉल्यूशन हमने बेसिक बनाया है तो उसमें पीएच जो होगा वो ऑब्वियसली ज़्यादा होगा 7 से. तो उस कंडीशन में जब सॉल्यूशन हमारा बेसिक होता है, तो बेसिक सॉल्यूशन में आप जानते हो कि वहाँ पर एच पॉजिटिव आयंस कम होंगे और ओएच नेगेटिव आयंस ज़्यादा होंगे. और ओएच नेगेटिव आयंस से कंबाइन होने के लिए कौन इसमें, इन दोनों ग्रुप्स में से रिलीज होगा? इस ग्रुप के पास तो एच पॉजिटिव आयंस नहीं है, केवल इसके पास एच पॉजिटिव आयंस है. इसीलिए एच पॉजिटिव आयंस यहाँ से ट्रांसफर होंगे और ट्रांसफर होने के बाद ये जो डायपोलर आयन का जो फॉर्म है वो चेंज होकर के एक और डिफरेंट फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा. दिस विल शो द एसिडिक नेचर by changing its form from NH3 one positive to NH2, and this will remain as such. This will remain, this carboxylate ion will remain as such. यहाँ पर H positive ion extra OH negative ions के साथ combine हो जाएंगे
और इस प्रकार से जो सॉल्यूशन है उस सॉल्यूशन में ये वाला स्ट्रक्चर जो है वो एग्जिस्ट करेगा, स्ट्रक्चर नंबर 3। तो ऐसा पूछा जाता है कि एक पर्टिकुलर आयन का फॉर्म आपको दे देंगे और फिर उसको बताएंगे कि पूछेंगे कि किस फॉर्म में ये एग्जिस्ट करेगा, एसिडिक सॉल्यूशन में या फिर बेसिक सॉल्यूशन में। नाउ द स्ट्रक्चर 1 विच इज द डायपोलर फॉर्म, डायपोलर आयन ऑफ अ पर्टिकुलर अल्फा अमीनो एसिड। तो ये जो फॉर्म है इस फॉर्म में जो एच आयन कंसेंट्रेशन का जो पीएच होता है, जो एक पर्टिकुलर इस एक्वस सॉल्यूशन का जो पीएच है उस पीएच को हम बोलते हैं आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट, आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट। व्हाई वी कॉल इट आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट, दिस इज कॉल्ड आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट बिकॉज एज आई टोल्ड यू, मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक अमीनो एसिड अपने एक्वस सॉल्यूशन में डायपोलर आयन के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, और डायपोलर आयन के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है तो डिपेंडिंग अपॉन द नेचर ऑफ द सॉल्यूशन, एसिडिक सॉल्यूशन होगा या बेसिक सॉल्यूशन होगा। यदि एसिडिक सॉल्यूशन होता है, पीएच इज लेस, तो इस केस में जो स्ट्रक्चर है वो इस प्रकार का बनता है, और दैट्स व्हाई वी से दैट देर इज अ माइग्रेशन ऑफ द अमीनो एसिड टुवर्ड्स द नेगेटिव इलेक्ट्रोड, एंड व्हेन द पीएच इज मोर देन द माइग्रेशन ऑफ द अमीनो एसिड टेक्स प्लेस टुवर्ड्स द पॉजिटिव इलेक्ट्रोड। यानी कि माइग्रेशन होता है एक पर्टिकुलर इलेक्ट्रिक फील्ड में, एक अमीनो एसिड का जो माइग्रेशन है उस माइग्रेशन का अलग अलग पीएच में पॉसिबिलिटी अलग अलग होती है। आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट इज द पॉइंट ऑफ अ पर्टिकुलर पीएच वैल्यू एट विच द डाइपोलर आयन और द ज्विटर आयन डज नॉट शो एनी माइग्रेशन अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ अ इलेक्ट्रिक फील्ड, एंड दैट पॉइंट और दैट पीएच वैल्यू इज कॉल्ड एज आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट। लेकिन जैसे ही इस पीएच वैल्यू आई मीन जो एक्वस सॉल्यूशन जिसमें अमीनो एसिड रखा हुआ है उस अमीनो एसिड का जो पीएच वैल्यू थोड़ा सा भी ज़्यादा या कम होता है तो उसी के अकॉर्डिंग अमीनो एसिड का माइग्रेशन भी पॉसिबल है। जैसे मान लीजिए अगर सॉल्यूशन एसिडिक होता है तो उस केस में अमीनो एसिड का माइग्रेशन, अमीनो एसिड का जो स्ट्रक्चर है वो आप देखो पॉजिटिव है, तो उस पर्टिकुलर केस में द अमीनो एसिड विल माइग्रेट टुवर्ड्स द कैथोड, एंड व्हेन द कैथोड इज अ नेगेटिव इलेक्ट्रोड एंड व्हेन द पीएच इज मोर, व्हेन द सॉल्यूशन इज अल्कलाइन अंडर दैट कंडीशन द माइग्रेशन ऑफ द ज्विटर आयन विल टेक्स प्लेस टुवर्ड्स द पॉजिटिव इलेक्ट्रोड। क्योंकि ज्विटर आयन अब किस फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है, इस फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है नेगेटिव फॉर्म में, और नेगेटिव आयन का माइग्रेशन पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ ही होगा, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड इज एनोड। हेंस अंडर दिस कंडीशन द माइग्रेशन ऑफ द डाइपोलर आयन ज्विटर आयन इज टूवर्ड्स द पॉजिटिव इलेक्ट्रोड और वी कैन से द एनोड। सो वी कैन से द दिस स्ट्रक्चर ऑफ अमीनो एसिड एग्जिस्ट इन द एसिडिक सॉल्यूशन, एसिडिक सॉल्यूशन दिस पॉजिटिव आयन
Positive ion. This is positive ion. Shows its migration. Towards the cathode, the negative electrode. Towards the cathode. And here I will write this structure. Here we will write this structure of amino acid. The language will be same. Exists in the basic or alkaline solution. Alkaline solution this negative ion shows its migration towards the anode, the negative, sorry, the positive electrode. And isoelectric point, the definition I'm writing here. Isoelectric point. Isoelectric point, electric point is the pH value of a particular alpha amino acid. At which that amino acid does not show its migration under the influence of electric field.